हैं। इंसान ने अपनी सोच को सीमित कर लिया है। अब मान लीजिए अगर इस पृथ्वी पर महाप्रलय आ जाए और सब कुछ खत्म हो जाए, आपके खेत खलिहान से लेकर आपके पास रखा हुआ सामान सब कुछ खत्म हो जाए और फिर आपके पास अगर कुछ बचे तो वो सिर्फ प्रकृति, फिर आप क्या करेंगे? घास फूस पेड़ पौधे बस यही बचे। फिर आप इनको खाना शुरू करेंगे। आप अपनी सोच से आगे बढ़ेंगे, रोटी से आगे बढ़ेंगे। आप जहां अब तक रुके थे उससे आगे सोचना शुरू करेंगे कि शायद प्रकृति ने हमारे लिए भी यहाँ कुछ दिया हो। आप इस घास फूस इन पत्तियों को खाना शुरू करेंगे और फिर आप पाएंगे कि आप मरेंगे नहीं, जीवित रहेंगे। बहुत सारी चीजें हैं यहाँ पर जो कुदरत देती है हमें खाने के लिए। हमारा ज्ञान सीमित है। अभी हम दूसरे मनुष्यों की खोज पर टिके हुए हैं। हमने अपनी खोज बंद कर दी। जो उन्होंने हमारे लिए खोज करके छोड़ी है हम उस पर टिके हैं। हमने अपनी रोटी नहीं खोजी। इसलिए इस जिंदगी में अगर ज्ञान आपके पास होगा तो रोटी आप अपने आप खोज लोगे।